आज हम बताएंगे अल्बर्जाइन कोल्ड सस्पेंशन सिरप के बारे में। ठीक है, ये 60 ml की शीशी है। इसका प्रयोग कैसे इसका प्रयोग कैसे करना है, किस लिए प्रयोग करना है और कितनी मात्रा में इसका यूज करना है, ये सब बात इस वीडियो में हम करेंगे। देखते हैं ये अल्बर्जाइन कोल्ड सस्पेंशन के बारे में। ठीक है, इसको अल्बर्ट डेविड लिमिटेड कंपनी ने इसको बनाया है। ठीक है, इसके प्राइस रेट देख लेते हैं। इसके प्राइस रेट 56 रुपये 55 पैसे डले हुए हैं। इसकी वैलिडिटी देखते हैं। मैन्युफैक्चरिंग डेट से लेकर एक्सपायरी डेट तक के बीच का गैप 2 साल का होता है। ठीक है, इसमें कौन कौन सी मेडिसिन का प्रयोग किया गया है इसको देखते हैं। इसमें नंबर 1 मेडिसिन का प्रयोग सेटरजाइन डाइहाइड्रोक्लोराइड का प्रयोग किया गया है। दूसरा फेनिपिलापाइन हाइड्रोक्लोराइड का प्रयोग किया गया है। तीसरी मेडिसिन इसमें पैरासीटामोल सस्पेंशन का प्रयोग किया गया है। अब देखते हैं इसके प्रयोग किस लिए किया जाता है। इसका प्रयोग बच्चों के लिए किया जाता है। ठीक है, इसमें सेटरजाइन डाइहाइड्रोक्लोराइड का प्रयोग जैसे किसी बच्चे को सर्दी जुकाम या एलर्जी के लक्षण हैं तो उसको ठीक करने में इसको मदद करती है। ठीक है, फेनिपिलाइन हाइड्रोक्लोराइड जैसे सर्दी, फेनिपिलाइन हाइड्रोक्लोराइड का उपयोग जैसे सर्दी, फ्लू, कोई वायरस के कारण कोई बीमारी है इसके लिए इसका प्रयोग किया जाता है। पैरासीटामोल का प्रयोग बुखार तथा सिर दर्द के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इसके कुछ साइड इफेक्ट्स देख सकते हैं जैसे जी मचलाना, मुंह सूखना, थकान, सिर दर्द। अगर आपको इसमें कोई लक्षण दिखाए तो अपने डॉक्टर से संपर्क करें। इस मेडिसिन का उपयोग डॉक्टर की बिना सलाह के अनुसार ना करें। इसका उपयोग करने से पहले इसको अच्छी तरह से सेक कर लें, फिर इसका प्रयोग करें।